ये गाय है जी, मुंह से चार दांत। इसकी मुकम्मल चवाई की वीडियो। नीचे इसके ये बच्ची है। और पहला सुबह है जी। वीडियो मेरा भी नहीं लोड नहीं करनी है। आप ही हालत बड़ी माड़ी है जी। आप ही कुछ भी नहीं। उमरी और भेजे ना चाचू मोरो। काई साहब ये कितने किलो वाली बाल्टी है जी? ये 10 लीटर की बाल्टी है। 10 लीटर वाली बाल्टी है जी।
अभी बच्ची के लिए दूध पड़ा हुआ है। बस ठीक है, बच्चे से एक थान छोड़ दो। सारे थाना